खर्राटे मर्दों की पहचान नहीं, एक साइलेंट किलर हो सकता है। खर्राटे तब आते हैं जब आपकी सांस रुक रुक कर चल रही है। इसे कहते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। ये दिल की बीमारी, मोटापा, स्ट्रोक और डायबिटीज से जुड़ा होता है। ये एक मिथ है कि ये सिर्फ मोटे या बूढ़े लोगों में होता है। ये बच्चों से लेकर बूढ़ों तक किसी उम्र में भी ये देखा जा सकता है। हार्वर्ड की रिपोर्ट कहती है अनट्रीटेड स्लीप एपनिया से हार्ट अटैक का खतरा 3 गुना बढ़ जाता है। इसको प्रिवेंट करने के लिए सोने से पहले 5 से 10 मिनट के लिए गर्म पानी की भाप लें। सोते वक्त करवट लेकर सोएं और तकिया थोड़ा ऊंचा रखें। वजन कम करना सबसे असरदार उपाय है और याद रहे कि रात का डिनर थोड़ा हल्का रहे। तो याद रखें, अगर आपके खर्राटों से दूसरे की नींद टूट रही है तो आपकी भी सेहत खतरे में है।